राजदानी जैपूर में 29 सितंबर से 1 अक्टूबर तक खेलो कॉमेडियन लीग के दूसरे और 1 अक्टूबर को एक्स्ट्रीम म्यूजिक फैस्ट के तीसरे संस्क्रण का आईजन होने जा रहा है जगतपूरा इस्तित सुरेश ग्यान विहार युनिवरसिटी की ओर से आईजित कोमेडियन लीग में हर वर्ग के कोमेडियन हिस्सा लेंगे तो वहीं म्यूजिक फैस्ट में मशूर पंजाबी सिंगर जस्से गिल और बबल राई के टीम मिलकर धमाल करेगी इस दोरान आईजिगोर ने बताया कि भारत के सबसे मज़ेदार म्यूजिक फैस्टिवल एक्स्ट्रीम म्यूजिक फैस्ट के तीसरे संस्क्रण में संगीत प्रतिभाओं को एक बड़ा मंच प्रदान करना है जो संगीत प्रेमियों के लिए एक खास अनवाव साबित होगा फैस्ट की खाशित यह है कि इसमें किसी भी उम्र की सीमा नहीं है और उम्र के लोग यहां आकर संगीत का आनंद ले सकते हैं पिछले संस्क्रणों में मशूर सिंगर जसी गेलो और बबल राय ने अपनी शांदार परफॉर्मेंस से धमाल मचाय था और अब तीसरे संस्क्रण में भी इन दोनों कलाकारों के बहत्रीन प्रदिशन की उम्मीद की जा रही है इस बार का फेस्टिवल खास होगा क्योंकि इसमें हिफ होप, म्यूजिक टैलेंट का एक बड़े मंच पर लाने की भी योशना है इसके साथ ही एकिस्तान पर कई संगीत शेलियों को और मनोरंजन का अनवाव भी किया जा सकेगा फेस्ट में सिर्फ संगीती नहीं बलकि लाजवाब खाने पीने के विकल्ब भी हैं जिससे दर्शकों का अनवाव और भी बहतरीन हो जाएगा वहीं आईजगों का कहना है कि हर साल इस फेस्ट की क्वालिटी और अनवाव को और भी बहतर किया जा रहा है ताकि देश में इस तरह के म्यूजिक फेस्टिवल्स को और बड़ावा मिल सके एक्स्ट्रीम म्यूजिक फेस्ट का मकसद सिर्फ आपको मनुरंजन देना ही नहीं है बलकि एक ऐसा अनवाव देना है जिसे आप जिन्दगी पर याद रखेंगे फेवरेट कॉमेडियन किर्केट खेलता दिखेला तो इस रोमांस को लुप उठाबाता नहीं जुड़ जो केशेल सीजन टू सूँ हेलो कॉमेडियन लिग सीजन टू सुरू होने जा रहा है 29 सब्टेंबर से एक अक्टूबर तक ग्यान वीहार यूनिवर्सिटी जैपूर में जी हां दोस्तों मैं बता दूँ ये वेन्यू है शूरेश ग्यान वीहार यूनिवर्सिटी जैपूर जहां आप अपने फेवरे पेजिगों ने बताया कि 29 सितंबर से एक अक्टूबर तक चलने वाला खेलो कॉमेडियन लीग के दूसरे संस्क्रण में राजस्तान के नामी कॉमेडियन भी जोटेंगे वहीं लीग में हर उम्र के कॉमेडियन क्रिकेट खेलते हुए दिखाए देंगे तीन दिनों तक आपको हसी के ठाके के साथ साथ क्रिकेट का आनन भी देखने को मिलेगा जहां मशूर कॉमेडियन दो दो हाथ आजमाते हुए दिखाए देंगे